आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल PR बाइक टेक्नीशियन। सुपर स्प्लेंडर बाइक है, उसकी सर्विस कर रहे हैं हम। इसमें से इतना ऑयल निकला है 400 ml। उसको काफ़ी टाइम से ग्राहक ने सर्विस नहीं करवाई थी, इसके लिए उसको कोई प्रॉब्लम थी घर में, तो सर्विस नहीं करा पाया, लेकिन हम मैनेज कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं इसमें। उसकी सर्विस कर रहे हैं। अभी उसका पीछे का टायर खोला है। पीछे का टायर में ये कपलिंग रबड़ होता है, ये कपलिंग रबड़ हमने नया लगा दिया है। और शैन का लॉक भी चेक कर दिया, शैन की अभी तक का कंडीशन ठीक है। और ब्रेक शू को भी साफ़ कर लिया है। अब हम उसको एयर फिल्टर खोलते हैं। उसका ये होता है एयर फिल्टर, इतना गंदा है, इसकी हालत बिल्कुल ख़राब हो गई एयर सिलेंडर की, इतना गंदा निकल रहा है एयर फिल्टर। एयर फिल्टर को हम साफ़ करेंगे। बहुत ही ख़राब है, उसको साफ नहीं करेंगे, हम नया लगेंगे। अभी नया लगेंगे उसको, इस तरीके से कपड़े से साफ करेंगे। तो बहुत सारा काम है इसमें। इलेक्ट्रिकल भी फॉल्ट है इसके अंदर, टैपिट की भी सेटिंग करनी है। कार्बोरेटर के ऊपर इतना सारा गंदगी आ रखी है, इस कार्बोरेटर की गंदगी भी साफ करेंगे। ये वायर यहाँ से कटा हुआ है टंकी के नीचे से, ये वायर को भी सही करेंगे हम। इसके वायरों को, सॉकेट को भी हम सही करेंगे। ये कपलर वगैरह है, उसको भी हम देख के पूरा सही करेंगे। और ये वायरिंग को भी देखेंगे। ये पाइप नीचे से दबी हुई थी, उसको भी हम सही करेंगे। और इलेक्ट्रिक में कोई फॉरन शो नहीं करना शादियों में। पूरी शादी एकदम ऑन भी हो जाती है, लेकिन इसमें इलेक्ट्रिकल में कुछ भी नहीं आ रहा है, काम नहीं कर रहा है। इस तरफ जाके चेक करेंगे क्या है। बैटरी सही है या नहीं है। बैटरी तो उसकी सही लग रही है मुझे, तो भी उसका हॉर्न नहीं बज रहा है। उसके एक साइड में फीस दिए हुए रहेंगे, फीस को चेक करेंगे। फीस भी इसका सही है, तो भी ऊपर कोई हॉर्न शो नहीं कर रहा है। कोई सेलअप वगैरह भी नहीं काम कर रहा है। और देखेंगे इस पर पलक भी इसका ख़राब था, टूट गया इसका, ये भी उसको सही करेंगे हम। और सेलअप वगैरह, पाइपें वगैरह सभी साफ करेंगे। ये दोस्तों क्या होता है, यह चारकोल कैमिस्टर होता है। इसके गाड़ी के अंदर जो टंकी के अंदर से हवा खींचता है। पहले जो BS3 में वगैरह टंकी के ऊपर एक शेड आता था, उस शेड को कंपनी ने बंद कर दिया। इसके बाद में उसको लगाया गया। अभी काफ़ी गाड़ियों में ऐसे BS6 में भी आपको देखने को मिलेगा, सभी गाड़ियों में ये अप्लाई होता है। और अभी इसको चेक कर रहे हैं हम इलेक्ट्रिकल में कहाँ फॉल्ट है। कई लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल में फॉल्ट आने के बाद में ये वायरिंग को काट देते हैं, पहले उसको अच्छी तरीके से चेक नहीं करते। तो इसमें वाकई में इलेक्ट्रिकल में है क्या दिक्कत, क्या आ रही है। इसका चाबी स्विच का नीचे से वायर टूटा हुआ, वो भी हम चेक करेंगे, देखेंगे सही टूटा हुआ है या नहीं है। और ये लगा हुआ है, इसमें हम WD-40 लगाएंगे। एक बार WD-40 लगा के देखेंगे क्या है इसमें। सेलअप रिले में, ये सेलअप का रिले होता है, उसको हम लगा के देखेंगे करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। कई बार क्या होता है कि ये फीस उड़ने की वजह से या फीस ख़राब होने की वजह से भी ऊपर करंट नहीं आ रहा, बंद हो जाता है। तो रिले के फीस को हम अच्छी तरीके से देख रहे हैं सही है या नहीं है। हॉर्न भी हो गया है। और अभी करंट चेक करेंगे, इसका करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। वाह, तक आ गया इसका करंट, ओके है अभी ये। अब हम उसकी सर्विस कर देंगे पूरी। एयर फिल्टर को भी नया लगा देंगे और पलक को भी नया लगाएंगे। कभी क्या है, कपलर लूज होने से भी आपकी गाड़ी मिसिंग करना चालू कर देती है। इसके लिए कपलरों को भी चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। जब भी सर्विस करते हो ना, आप टंकी फंकी हटा के सर्विस करिया करो, एकदम बिल्कुल सही तरीके से आपको काम करना है। कोई काम में लापरवाही नहीं करनी है आपको, एकदम शैन को बढ़िया होता है। नहीं तो भाई, तो रास्ते में धक्का कौन लगाता है, ग्राहक लगाता है, मिस्त्री थोड़ी ना लगाते हैं धक्का, तो आगे जो कस्टमर लगाते हैं गाड़ी का। जो भी आप नहीं देखोगे तो आप परेशानी में आओगे, हमारा कहना यही है।
हम तो अभी इसको फटाफट से एक तरह से साफ करके मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।